कि आपका ये लुम्बर एरिया जो है ये टाइट हो रहा था काफी। अभी देखिएगा ये दोनों पैर का लेंथ छोटा बड़ा हो रहा है। बहुत अच्छा लग रहा है सर। हाँ, रिलैक्स हो गया पूरा पूरा। विटामिन डी तो यार कम है तुम्हारा भी। लुम्बर स्ट्रेट हो रहा है तुम्हारा, मतलब ये जो मतलब लुम्बर एरिया है ना, ये वाला रीजन जो है यहाँ पर खिंचाव रहता है तुम्हारे। जी जी। हाँ, वो खिंचाव इसलिए रह रहा है क्योंकि इसके अंदर जो कर्व होता है लुम्बर का वो स्ट्रेट होता चलिए आ रहा है। मतलब माइल्ड लुम्बर लॉर्डोसिस का प्रॉब्लम हो रहा है इस वक्त तुम्हें। तो क्या है कि थोड़ा सा डाइट वगैरह सही खाओ और थोड़ा उठने बैठने का ध्यान दीजिए। थोड़ा सा सही, हाथ दोनों पीछे रखेंगे, हाथ दोनों पीछे रखेंगे, बॉडी कम लूज छोड़ेंगे, जरा सा भी टाइट नहीं करना है, ठीक है। इजी, एक लंबा सांस लेंगे, छोड़ेंगे, एक लंबा सांस छोड़ेंगे, सीधे होकर लेटेंगे, इजी, उल्टे उल्टे होकर लेटेंगे, उल्टे हाथ दोनों पीछे करेंगे। जितना लूज छोड़ सकते हो उतना लूज छोड़ना है, ठीक है। इजी, ब्रीथ इन, ब्रीथ आउट। मेरी तरफ करवट पाएंगे, वेरी गुड, इजी। बड़ी एकदम लूज छोड़ेंगे, छोड़ दीजिएगा, वेरी गुड। एक लंबा सांस लेंगे, छोड़ेंगे, इस साइड करवट पाएंगे, रिवर्स लेटेंगे, थोड़ा सा करेंगे, वेरी गुड, इजी। एक लंबा सांस छोड़ेंगे, वेरी गुड, सीधे उठ बैठेंगे। सर ये वाला पैर ना इधर हो जाता है। अभी देखिएगा ये दोनों पैर का लेंथ छोटा बड़ा हो रहा है, ये वाला छोटा है और ये वाला बड़ा है, ठीक है। तो पहले इसको अलाइन करेंगे, इजी, लूज करेंगे, ठीक है, अलाइन हो गया, ठीक। इस साइड करवट पा के लेटेंगे, करेंगे, थोड़ा साइड में आएंगे और साइड में आएंगे और कोने में आएंगे, सीधे लेटेंगे और कोने में। हाँ, हाथ इस तरह रखेंगे, इजी। एक लंबा सांस छोड़ेंगे, इस साइड करवट पा के लेटेंगे, थोड़ा सा क्लोज लेंगे, सीधा जी इधर आएंगे, कोने में और कोने में हल्का सा करवट लेंगे, इजी, लूज, एक लंबा सांस लेंगे, छोड़ेंगे, बैठिए, लूज करना है। आप इधर आ जाइए, बहुत है, थोड़ा कैल्शियम वगैरह लो, ठीक है। विटामिन की काफ़ी डेफिशिएंसी है, ऐसा खड़े रहेंगे, ठीक है। थोड़ा सा अपनी जो चेस्ट, अपनी जो बैक है मेरे चेस्ट पर रख के पूरा वेट मुझ पर छोड़ देंगे, ये इजी करेंगे, ओके। एक नंबर सांस छोड़ेंगे, चलो चल के देखेंगे, कमरे की तरफ देख के बताइए। बहुत अच्छा लग रहा है सर। हाँ, रिलैक्स हो गया पूरा पूरा। अच्छा, मतलब पहले क्या लग रहा था आपको और अब क्या लग रहा है? पहले थोड़ा भारी भारी सा लग रहा था, अभी पूरा हल्का हो गया। अच्छा, देखिएगा मैंने भी आपको एक चीज बताई थी कि आपका ये लुम्बर एरिया जो है ये टाइट हो रहा था काफी जी। और अब देखिएगा किस तरीके का फील हो रहा है, मतलब थोड़ा मूव करके देखिएगा, हाथ को चला के देखिएगा। पहले जैसे स्टिफ लग रहा है या अभी एकदम फ्री लग रहा है? अभी तो पूरा फ्री लग रहा है पूरा। ओके, तो फ्रेंड्स, जैसे आपने देखा कि हमारे जो बलविंदर सिंह जी थे, इनको माइल्ड
लुम्बर लोडोसिस का प्रॉब्लम था, जो कि इनको नहीं पता था कि इनके साथ ये प्रॉब्लम्स हो रहा है। मतलब जो लुम्बर था इनका वो थोड़ा स्ट्रेट होता चले जा रहा था। तो अभी जैसे इन्होंने बताया है कि इनका जेन्युइन फीडबैक था कि क्योंकि पहले अपना ट्रीटमेंट लिया था तो ट्रीटमेंट से पहले इनको स्टिफनेस का फील हो रहा था और ट्रीटमेंट के बाद अभी इनको स्टिफनेस नहीं फील हो रहा है। तो आशा करते हैं आपने वीडियो अगर हमारा यहाँ तक देखा है तो हमारे वीडियो को लाइक करिएगा, कमेंट करिएगा, इवन शेयर करिएगा अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली में। और हमें इसी तरीके से सपोर्ट करने के लिए, हमारे मोटिवेशन के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। थैंक यू।